हेलो दोस्तों, वेलकम टू एग्जाम विस्टा। डीडी ने टूट करके कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दिए हैं और बहुत सारे डाउट्स जो स्टूडेंट के थे वो क्लियर किए हैं और ज़्यादा अच्छी न्यूज़ नहीं है स्टूडेंट्स के लिए। तो इस वीडियो में हम 3-4 पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे। पहला पॉइंट है कि क्या स्पेस काउंट होगा कि नहीं होगा। मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि स्पेस काउंट होगा और उन्होंने मेथड भी दिखाया था कि कैसे वो मेथड कौन सा मेथड यूज करने वाले हैं कैलकुलेट करने के लिए स्पीड। राइट। सेकंड पॉइंट की बात करें तो स्पेस और विदाउट स्पेस 350 वर्ड्स टाइप करने के लिए कितने की स्ट्रोक्स लगेंगे, कैसे कैलकुलेट करेगी डीडीए अपनी टाइपिंग स्पीड स्टूडेंट को क्वालिफाई डिस्क्वालीफाई करने के लिए। और थर्ड, ये डीडीसी क्या चीज है, दिल्ली डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का जो जेजे का एग्जाम है जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट का, उसमें कैसे कैलकुलेट होता है स्पीड। राइट। तो इन 4 पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले पॉइंट की बात करूं अगर मैं, तो पहले बता दूं मैं आपको कि डीडीए विल काउंट स्पेस एज की स्ट्रोक्स और नॉट। डीडीए का रिप्लाई आया है कि वो स्पेस को की स्ट्रोक्स काउंट नहीं करेंगे। ठीक है, वो काउंट नहीं करेंगे। लास्ट टाइम जो मैंने वीडियो बनाई थी उसमें मैंने बताया था आप लोगों की स्पेस काउंट होगा, की स्ट्रोक्स एज अ की स्ट्रोक काउंट होगा। लेकिन अभी डीडीए ने रिप्लाई किया है, मैं आपको दिखाता हूँ मैंने किस बेसिस पे कहा था कि वो स्पेस जो होगा वो की स्ट्रोक्स की तरह काउंट होगा। बात करता हूँ, मैं चलता हूँ नेक्स्ट स्लाइड पे। तो ये था मेरा बेसिस। आप देखो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे जो लिखा हुआ है डीडीए ने मेथड कैलकुलेट करने का, और ये मेथड है कैलकुलेट करने का इनका। 60 मिनट से डिवाइड करेंगे टोटल की स्ट्रोक्स को की पर आर, यहाँ पे की डिप्रेशन पर मिनट यहाँ पे कैलकुलेट करने के लिए यहाँ पे ये होगा 175 वर्ड्स, और इसको और 5 से डिवाइड करें तो 35 की स्पीड आ रही थी। और इस तरीके से ये लोग इन्होंने बताया था उस टाइम पे कैसे कैलकुलेट होगी। अगर मैं बात करूं कि डिप्रेशन होता क्या है, तो मैंने ये भी देखा। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है कि प्रेसिंग ऑफ स्पेस बार इज ऑल्सो कॉल्ड आ की डिप्रेशन। राइट। और बात करता हूं मैं, तो ये चीजें हैं। इसी बेसिस पे मैंने कहा था आपको कि जो आपका स्पेस बार है या स्पेस है उसको हम की स्ट्रोक्स काउंट करेंगे। मैं और दिखाता हूं आपको और किस बेसिस पे मैंने कहा था आपको। ये चीजें देखो आप, ये नोटिफिकेशन है, मैंने इस बेसिस पे ही कहा था। आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने एसएससी का यहाँ से नोटिफिकेशन से ये स्लाइड उठाई है इसकी। यहाँ से ये जो डीडीसी का डीडीए का था वो उठाया मैंने, और यहाँ पे डीडीसी का था जो जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट का जो एग्जाम होता है उसका, यहाँ पे मैं नोटिफिकेशन से ये पोर्शन उठाया है। और आप देखो कि नोटिफिकेशन में किस तरीके से मेंशन था। आप देखो, अगर यहाँ पे इस पॉइंट की बात करूं मैं, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है सेम 35 वर्ड्स पर मिनट इंग्लिश मीडियम के लिए should have typing speed of 35 words per minute, and those opting for Hindi medium should have typing speed of 30 words per minute. This amounts to about 10,500 की डिप्रेशन पर आर, और यहाँ पे 9,000 की डिप्रेशन इन केस ऑफ हिंदी। राइट। तो यहाँ पे देखो सेम चीज यहाँ पे लिखी हुई थी हमारे जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट के एग्जाम में जो नोटिफिकेशन आया था। आप देखो 35 वर्ड्स पर मिनट, 30 वर्ड पर मिनट correspond to 10,500 की डिप्रेशन पर आर और 9,000 की डिप्रेशन पर आर ऑन एन एवरेज ऑफ 5 की डिप्रेशन फॉर ईच वर्ड। लेकिन अगर हम दिल्ली डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की बात करें जहां पे जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट का एग्जाम में टाइपिंग होता है, वहां पे देखो, यहाँ पे कहीं पे भी लिखा नहीं हुआ की स्ट्रोक्स की डिप्रेशन। यहाँ पे 2 जगह मैंने से देखा, यहाँ पे कहीं पे भी नहीं लिखा हुआ कि आपको की डिप्रेशन करने हैं। यहाँ पे इन्होंने सीधा सीधा लिखा है कि 40 वर्ड्स पर मिनट आपकी स्पीड होनी चाहिए। तो इस बेसिस पे मैंने उस टाइम पे कहा था आप लोगों को कि हाँ यार, जो स्पेस है वो की स्ट्रोक्स काउंट होगा। लेकिन अब डीडीए ने क्या कहा है, उस टाइम पे डीडीए से बहुत बार पूछा गया कि सर स्पेस काउंट होगा कि नहीं होगा की स्ट्रोक्स, क्या वर्ड को वर्ड माना जाएगा या स्पेस के हिसाब से उस वर्ड को काउंट किया जाएगा 5 से डिवाइड करके। ये बहुत बार पूछा गया, लेकिन उस टाइम में डीडीए ने जो रिप्लाई किया था मैंने आपको बताया था वीडियो बना के। और अब डीडीए ने क्या करा है मैं आपको दिखाता हूं। ये क्वेश्चन पूछा गया था, आप देखिए, यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन पूछा गया था। आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ था, सर इट इज सो कंफ्यूजिंग दैट जीएसए टाइपिंग ड्यूरिंग कैलकुलेटिंग द स्पीड ऑफ स्पेस बार की विल बी काउंटेड और नॉट। तो यहाँ पे डीडीए का साफ साफ रिप्लाई आया, स्पेस बार की विल नॉट बी काउंटेड फॉर कैलकुलेशन ऑफ स्पीड।
राइट। यहाँ पे देखो एक और किसी कैंडिडेट ने पूछा होगा, ऑब्वियसली कैंडिडेट ने ही पूछा होगा। यहाँ पे लिखा उन्होंने 2 पॉइंट पुट किए इन्होंने अपने। यहाँ पे इन्होंने पूछा कि विल स्पेस बी काउंटेड इन कैलकुलेटिंग टाइपिंग स्पीड, और सेकंड क्वेश्चन था विल फाइनल स्पीड बी कैलकुलेटेड ऑन द बेसिस ऑफ ग्रॉस की स्ट्रोक्स डिस्प्ले ऑन द स्क्रीन आफ्टर एक्चुअल टाइपिंग टेस्ट। यहाँ पे लिखा हुआ है नो, दोनों केसेस में नो लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि आपका स्पेस जो है वो काउंट नहीं होगा कैलकुलेशन स्पीड में, जो आप डीडीए कैलकुलेट करेगा। और जो आपके फाइनल की स्ट्रोक्स जो आपको डिस्प्ले हुए थे, आपके जो फाइनल की स्ट्रोक्स डिस्प्ले हुए थे टाइपिंग टेस्ट कंप्लीट होने के बाद, वो उस बेसिस पे भी कैलकुलेट नहीं करेंगे स्पीड। वो सीधा सीधा वर्ड्स देखेंगे आपने कितने सही काउंट किए हैं, उसको 10 से डिवाइड करेंगे और आपकी स्पीड उस हिसाब से कैलकुलेट होगी। अब बात करते हैं, ये तो बहुत बैड न्यूज है क्योंकि अब स्टूडेंट काफी फेल होने वाले हैं। बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो 2000 की डिप्रेशंस के अंदर होंगे, और 2000 की डिप्रेशंस तो होने चाहिए आपके मिनिमम 350 वर्ड्स काउंट 350 वर्ड्स टाइप करने के लिए। मैं आपको दिखाता हूं कुछ चीजें जिससे आपको पता लगा कि आपने अगर इतने की डिप्रेशन टाइप किए हैं तो क्या आप क्वालिफाई करोगे, इससे कम किए हैं तो क्या क्वालिफाई कर पाओगे, नहीं कर पाओगे। चलिए देखते हैं आगे। तो ये सेम चीज है, आप देखिए यहाँ पे सेम चीज बता रखी है यहाँ पे इन्होंने कि यही है कि 10,000 की डिप्रेशन होने चाहिए, आपके 9,000 की डिप्रेशन होने चाहिए पर आवर में, ये स्पीड होनी चाहिए। यहाँ पे इन्होंने यहाँ पे और चीजें उस चीज को क्लियर किया है कि यहाँ पे एक कैंडिडेट ने पूछा है कि एडमिनिस्ट्रेशन में, जैसे एडमिनिस्ट्रेशन और टू, अगर ये दो वर्ड्स हैं, अगर इसमें टोटल लेटर जो हैं, कहने का मतलब की डिप्रेशन जो है वो 10 से ज्यादा है, तो क्या हम 10 ही रॉन्ग मानेंगे या उससे ज्यादा। इन्होंने साफ साफ ये बोला है कि देखो, चाहे 10 यहाँ पे 2 हो किसी वर्ड में, 3 हो, 4 हो की स्ट्रोक्स, और जैसे यहाँ पे 14 है, कितने भी हो वो मैटर नहीं करेगा। आपने कितने वर्ड टाइप किए हैं सही, उसको 10 से डिवाइड करेंगे, वो उस हिसाब से अपनी स्पीड कैलकुलेट करने वाले हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे ये चीज लिखी हुई है इस वाली चीज में, यहाँ पे वर्ड्स करेक्टली टाइप डिवाइडेड बाय टाइम। ये आपको क्लियर नहीं दिख रहा होगा, माफी चाहूंगा। तो यही चीज है। बाकी मैं बात करता हूँ ये चीज, ये मैंने एक पैसेज अपने आप टाइप किया था आपको दिखाने के लिए कि अगर ये मैंने टाइप किया है अपना, और ऑलमोस्ट कोशिश की है कि हाँ जो लेंथ हो वर्ड्स की, ये रेड में है, इसका मतलब ये नहीं गलत है, ये मैंने इसलिए हाईलाइट कर रखे हैं ताकि मैं आपको इनकी लेंथ दिखा पाऊँ। आप लेंथ देखो, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट मैंने कोशिश करी है कि उसके अराउंड रखूं जो एक्चुअल पैसेज आया था एग्जाम में। ऐसा कुछ बताया गया था कि ऐसा कुछ पैसेज आया है, तो ये एग्जाम में आप देखो यहाँ पे ये वर्ड्स हैं जिनकी लेंथ आप देख सकते हो। यहाँ पे देखो तिरुवनंतपुरम, ऐसे कुछ वर्ड्स हैं। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखने वाली चीज ये है कि आपके 350 वर्ड्स हैं ये, आपके नो स्पेस अगर काउंट नहीं करे तो इतने डिप्रेशन कैरेक्टर्स पढ़े हैं, मतलब डिप्रेशन पढ़े हैं 1697, और स्पेस के साथ काउंट करें तो 2047 की डिप्रेशन पढ़े हैं। आप इस चैनल पर अगर पहली बार है तो आप प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, क्योंकि इसमें बहुत टाइम लगा, मैंने बहुत चीजें करी है एनालिसिस करके, इसके बाद ही वीडियो बनाया है, और आपको क्लियर व्यू देने की कोशिश करिए कि आपका एग्जाम जो है कैसे क्वालिफाई होगा, कितने की स्ट्रोक्स होने चाहिए कि आपका एग्जाम क्वालिफाई हो जाए, राइट। तो ये चीज है। आप देखो कि अगर आप 350 वर्ड्स, एक पैसेज और है, मैं एक पैसेज और दिखाता हूं आपको। ये देखो ये पैसेज और है, ये पैसेज है, यहाँ पर भी मैंने कोशिश करी है कि उसके अराउंड ही रखूं जो पैसेज एक्चुअल आया था। यहाँ पे आप देख लीजिए 350 वर्ड्स हैं, 1686 करेक्टर हैं विदाउट विदाउट स्पेस, और विद स्पेस 2035 करेक्टर्स हैं। तो कहने का मतलब अगर वो सिर्फ वर्ड्स काउंट करते हैं 350, तो आपके की डिप्रेशन किसके अराउंड होने चाहिए, 2000 प्लस होने चाहिए मिनिमम। बहुत सारे स्टूडेंट को शॉक लगा होगा या बहुत सारे स्टूडेंट को बुरा लगा होगा कि यार ये क्या हो गया, हम तो 1750 की डिप्रेशन करके गए थे और यहाँ पे इन्होंने स्पेस हटा दिया एज अ की डिप्रेशन। तो देखो यार बुरा लगेगा यार, अब बहुत ज़्यादा स्टूडेंट इसमें फेल होंगे। पहले 70% मान रहा था, तो मैं अब 85-90% स्टूडेंट फेल होने वाले हैं टाइपिंग टेस्ट में। तो यार अगर आपको 350 वर्ड्स उनकी उनकी जो वो टाइपिंग टेस्ट है क्वालिफाई करना है, तो आपको यार 350 वर्ड्स टाइप करने हैं। इसको 10 से डिवाइड करोगे आपका 35 वर्ड पर मिनट आ जाएगा,
और की डिप्रेशन कितने होने चाहिए आपके विद स्पेस 2035। मैंने कैलकुलेट करके दिखाया है आपको, मैं दिखाता हूँ। तो ये चीज है, आप देखो, अगर हम बात करें टोटल वर्ड्स की तो 350 वर्ड्स मैंने टाइप किए हैं, और एक मैंने उठाया वहां से एक पैसेज का, उसमें इतने हमारे विद स्पेस इतने की डिप्रेशन थे और विदाउट स्पेस इतने की डिप्रेशन थे। आप डिफरेंस देख सकते हो यहाँ पे 350 वो है 350 का डिफरेंस है, ये 350 वो है स्पेस है। आप देखो इन दोनों में जो डिफरेंस है वो 350 का आएगा, तो कहने वाला 350 जो है हमारे ये स्पेस है, 350 स्ट्रोक्स जो है स्पेस है। तो अगर हम इसको 10 से डिवाइड करें तो ये ऐसे तो कैलकुलेट होगा, डीडीए का जो टाइपिंग स्पीड है इसको 10 से डिवाइड करेंगे जो आपने वर्ड लिखे होंगे, ठीक है। और अगर हम बात करें जैसे बताते हैं डीडीसी, यहाँ पे देखो मेथड 3 विल बी यूज्ड टू कैलकुलेट डीडीसी जेजे एग्जाम। तो जो डीडीसी कैलकुलेट करती है वो ये कैलकुलेट करती है, मेरे हिसाब से ये कैलकुलेट करती है, तभी उनकी स्पीड बहुत कम आती है। आप देखो अगर आप इसको 5 से डिवाइड करो, अगर 5 को एक मानते हैं वर्ड, तो अगर इसको आप 5 से डिवाइड करो तो आपका देखो 35 से स्पीड घट जाएगी और 33.94 आ जाएगी। आप देखो तो इस तरीके से ये डीडीसी का कैलकुलेट होता है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन थी, आई होप आपको यूजफुल लगी होगी, आपको क्लियर व्यू मिला होगा कि डीडीए की किस हिसाब से टाइपिंग टेस्ट कैलकुलेट करने वाला है, कैसे मेथड यूज करने वाला है। बाकी इस चैनल पे आप नए हो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। बाकी मैं टेलीग्राम ग्रुप बना रहा हूँ, आप अपने इशू को डिस्कस कर सकते हो वहाँ पे आप लिंक दे दूंगा मैं आपको डिस्क्रिप्शन में, आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कीजिए, अपना इशू बताइए। बाकी हम कोशिश करते हैं, देखते हैं मिलके यार कि अगर स्पेस को अगर हम की स्ट्रोक्स काउंट के लिए मना पाए उनको, डीडीए को और नहीं। तो चलिए इसी के साथ थैंक यू फॉर वॉचिंग एग्जाम विस्टा। प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब दिस चैनल। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर।